नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल A1 स्टडी ऑफिशियल पर। आज हम डिस्कशन करेंगे LDC हाई कोर्ट की कट ऑफ क्या रहने वाली है और रिजल्ट कब तक आएगा। चलो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपका क्वेश्चन है कि राजस्थान उच्च न्यायालय परीक्षा 2023 के लिए न्यूनतम योग्यता अंक क्या है। परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए सभी उम्मीदवारों को कम से कम 45% अंक ये थे जनरल कैटेगरी के लिए, और ST SC शेड्यूल कास्ट होती है उनके लिए 40% कुल अंक प्राप्त करने की आवश्यकता होगी दोस्तों। अन्यथा दोस्तों आप प्रतियोगिता परीक्षा से बाहर हो जाएंगे। कट ऑफ जनरल कैटेगरी की कट ऑफ दोस्तों 218 प्लस रहने वाली है, और फीमेल कैटेगरी के लिए 208 प्लस। अगर आप दोस्तों OBC में हैं तो 208 प्लस रहने वाली है। फीमेल के लिए 203 प्लस। आप अगर दोस्तों SC कैटेगरी में हैं तो 197 प्लस रहने वाली है। फीमेल कैटेगरी में 188 प्लस रहने वाली है। ST में 188 प्लस। अगर आप फीमेल हैं तो 183 प्लस रहने वाली है दोस्तों। अगर दोस्तों आप EWS कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 198 प्लस मेल कैंडिडेट के लिए, 193 प्लस फीमेल कैंडिडेट के लिए कट ऑफ रहने की उम्मीद की जाती है दोस्तों। अगर आप के इन अंकों से 2 प्लस या 2 माइनस में अंक है तो आप टाइपिंग टेस्ट की तैयारी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, अंतिम मेरिट सूची में स्थान सुरक्षित करने के लिए उम्मीदवारों को लिखित परीक्षा और कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट दोनों की उत्तीर्ण करना आवश्यक होता है, क्योंकि दोस्तों दोनों कंडीशन आप क्लियर करेंगे तभी आपको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी LDC हाई कोर्ट की। दोस्तों, आपका क्वेश्चन है कि राजस्थान उच्च न्यायालय परिणाम 2023 कब घोषित किया जाएगा। राजस्थान उच्च न्यायालय परिणाम 2023 अप्रैल 2023 के दूसरे सप्ताह में घोषित होने की संभावना है, लेकिन अभी तक दोस्तों इसके बारे में कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। दोस्तों, कोई भी आधिकारिक घोषणा होगी तो आपको सबसे पहले हम अपडेट देंगे, और आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में कोई और टॉपिक के साथ।